हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। ये मेरी सेंट्रो है, काफ़ी टाइम से खड़ी है, इसको भी 2-3 साल हो गए हैं और ये भी एक्सपायर हो चुकी है, बहुत ओल्ड हो चुकी है, इसमें भी बहुत सामान पड़ा हुआ है। तो आज बस इसको ठीक करने का प्लान है, तो आज हम इसको ठीक करेंगे। आज इसकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। रिसेंटली मैंने इसके ब्रेक का सिलेंडर चेंज करा था, पीछे वाली ब्रेक का, इस वाली का, क्योंकि इसमें सारा ऑयल लीक हो गया था। और अब कुछ थ्रॉटल बॉडी में इशू आ रहा है, स्पार्क प्लग में इशू आ रहा है एंड मेजर सर्विस है। तो वो चीज़ करके आज हम आपको शो करते हैं, दिखाते हैं कि कैसी चलती है। उसके बाद ये सिटी है मेरी, एक वो होंडा सिटी वहाँ खड़ी है। तो ये मेरा देसी जुगाड़ पंप का, क्योंकि ये पंप इतना हैवी है। लास्ट टाइम मेरी कार के सारे सिगरेट लाइटर वाले जो प्लग होते हैं वो सारे सॉकेट ख़राब हो गए थे। ये वैसे भी स्टोर बन रखा है, वैसे भी कार का हाल देखिए। आलतू फालतू सामान जो भी रखना चाहो यहाँ रख दो। लास्ट टाइम मैं इसमें वर्क कर रहा था तो इनकम्प्लीट काम रह गया था उस टाइम पे। एक्चुअली थ्रॉटल बॉडी क्लीनिंग करनी थी, सारा कुछ नट बोल्ट्स वगैरह सब ओपन कर दिए थे मैंने, वो स्प्रे भी पड़ा है। तो मेरे बिज़नेस के कारण मैं कर नहीं पाया, मेरे को टाइम नहीं मिल पाया बिल्कुल भी। तो आज मैंने अपने इस फ्रेंड को, मोतीलाल फ्रेंड को बुलाया, जो आज आके हमारे साथ हेल्प करवाएगा और हमारी गाड़ी ठीक कराएगा। तो अभी हम इसको क्या करेंगे कि अभी इसको हम कार को धक्का मार के बाहर धूप में खड़ी करके फिर काम करेंगे। चलो मिलते हैं, हवा भरने के बाद बाहर निकाल के आपसे बात करते हैं। तो फाइनली गाइस हमने निकाल ली है बाहर। अभी थोड़ा कपड़ा वपड़ा मारा था तो क्लीन करिए अभी बाहर से कि गंदे ना आए। स्पेस तो था, कहीं पे भी लगा सकते थे, पर अभी यहीं लगा दिए। अब स्टार्ट कर रहे हैं। एक हमारे साथ प्रो प्लेयर है मोतीलाल। लेट्स ओपन दिस बोनेट। तो ये गाड़ी भी 3-4 साल से यहीं पे खड़ी हुई है। तो देख सकते हैं यहाँ पे चूहे ने बहुत एंजॉय करा है, बहुत घूमा है। अगर आप देख सकते हैं थ्रॉटल बॉडी बहुत ज़्यादा गंदी है। तो लेट्स स्टार्ट। चलो भाई खोलो, आप खोलो, इसको खींचो खींचो। अब तार निकालो, तार निकालो इसको ऐसे। हाँ निकाल लो एक्सीलेटर की तार पहले। ये निकल गई। अब ये रबड़ बूट है, इसको खींच लो ऊपर को, बूट को खींचो, हाँ आराम से, ठीक है। अब ये हटा लो एयर फिल्टर, हाँ इसमें से ये इसकी ये निकाल लो, वायर निकाल लो एक्सीलेटर की। आराम से, जान ज़्यादा नहीं लगानी, इसे प्यार से करोगे तो ऐसे निकल जाएगी। एक काम करो, मैट ले आओ वाला और उस पर सारे टूल्स बिछा लेते हैं।
इसमें भी काफ़ी सारी चीज़ें चेंज होंगी। जैसे ये पाइप है, ये पाइप डैमेज हो चुका है, ख़त्म हो चुका है, क्योंकि इस कार को भी 17 ईयर्स हो गए, आई थिंक, आई गेस सो 17 या 18 ईयर्स। इधर लाओ ना, इधर यहाँ रखो, ऐसे नहीं, अरे रुक जा, छोड़ो, ऐसे इसको अंदर वो करके रखो, सीधा करके, हाँ, ज़्यादा अंदर नहीं, इतना। ले आओ टूल्स वगैरह, ले आओ। सो गाइस, ये सब खोल के मैं आपको दिखाता हूँ फ़ोटो। अभी एक्चुअली एक और भी चीज़ है इसके अंदर, कुछ एक आई थिंक बोल्ट फोल्ड यहाँ पे कोई गिर गया जिसको मुझे पिक करना है, तो उसी की वजह से हमने ये सारी चीज़ें ओपन करी है। आई थिंक गियर ऑयल इसमें है, मतलब सॉरी ब्रेक ऑयल है इसमें। इंजन ऑयल आई गेस सो होना चाहिए, ओवर ही है, कम नहीं है, पर ओल्ड है। रेडिएटर में ना कूलेंट है ना पानी है, और ये भी ख़राब हो गया है। तो अभी हम एक लिस्ट बनाएंगे जिसके अंदर हम सारी चीज़ें चेक करेंगे कि क्या क्या हमें पार्ट्स लेके आने हैं इसके लिए। बाकी अभी मेजर ये है कि अभी हम इसको स्टार्ट करना शुरू करेंगे, कि ये स्टार्ट हुई पहले, सबसे पहले, क्योंकि ये मिस फायर कर रही थी, और मिस फायर की वजह से इसके जो आरपीएम था स्टेबल नहीं रह रहा था, और बार बार पावर लॉस हो रहा था। तो वो चीज़ें करने के बाद फिर हम आपको स्टार्ट करके दिखाते हैं। कुछ थोड़ा बहुत वायरिंग इशू भी है, जैसे कुछ पहले इसमें सीएनजी वगैरह लगी हुई थी, तो कोई वायर वगैरह आई थिंक सो कट हो चुकी है या फिर पुल हो चुकी है वायर। सो लेट्स सी क्या होता है। बहुत सारी चीज़ें इसमें चेंज करनी ही पड़ेंगी। चलो गाइस, हम चेंज करके दिखाता हूँ आपको, स्टार्ट करके दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं थ्रॉटल बॉडी का क्या हाल है। ये देखिए, ये तो मैंने अभी इसमें क्लीनर डाला है। अभी इसको हम पूरा क्लीन करके आपको दिखाते हैं कि क्या है। अभी ये पोजीशन है इसमें, यहाँ पे 2 बोल्ट गिर चुके हैं मेरे इस जगह पे। बस उन बोल्ट्स को पुल करना है। पुल करने के लिए बहुत ज़्यादा कंजेस्टेड स्पेस है। कुछ मुझे मैग्नेट देखनी पड़ेगी, कहीं से मैग्नेट ढूंढनी पड़ेगी। बाकी दिखाते हैं आपको थोड़ी देर में। ये हमने ऑलमोस्ट 1 घंटे की मेहनत से थ्रॉटल बॉडी पूरी क्लीन कर ली है, देख सकते हैं आप, बिल्कुल क्लीन है। बस अब एक बार स्टार्ट करते हैं, लेट्स सी क्या रिस्पॉन्स आता है। इग्निशन कॉयल वायरिंग में भी कुछ फॉल्ट था, तो उसकी वजह से वो हमने चेंज करा। इग्निशन आ रहे हैं सारे, कार न्यूट्रल में। ये देखिए बिल्कुल स्मूथ कंडीशन में है। अभी तो ये कोल्ड स्टार्ट है, क्योंकि ये बहुत टाइम बाद स्टार्ट हुई है कार भी। बिल्कुल कोल्ड स्टार्ट है, देख सकते हैं। कोई पॉल्यूशन भी नहीं कर रही कार। और वैसे ये ओरिजिनल पेंट की कार है, स्क्रैचेस डेंट्स आ गए थे, ये प्रॉब्लम आ गई थी, एक इशू आ गया था। बाकी आप देख सकते हैं पावर बिल्कुल फुल पावर है, कोई कमी नहीं है। अब जो सारे इशू थे हो गए हैं। अब बस इसके पाइप्स वगैरह जो हैं ये चेंज करने वाले हो रहे हैं। बाकी एवरीथिंग इज़ परफेक्ट नाउ। बाकी एक बार ये सारी कंप्लीट करके, फिटिंग्स वगैरह कंप्लीट करके, जैसे ये पाइप्स वगैरह चेंज होने हैं, तो अभी तो है नहीं, पर अभी हम लेके आएंगे तो ये नेक्स्ट वीडियो में दिखाते हैं। बाकी एक बार मैं आपको कंप्लीट करके, फिनिश करके एक राइड दिखाता हूँ, फिर कैसी ड्राइव कर रही है कार। ओके, मिलते हैं अभी नेक्स्ट पार्ट में। देखिए कार बहुत स्मूथ खड़ी है, स्टेबल
मोटरसाइकिल खड़ी है। ये हमारे मोती भाई गाड़ी, अब इसको वॉश करवाते हैं, इसको क्लीन करवाते हैं। आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा फालतू फालतू सामान चीज़ें पड़ी हैं, ड्राई क्लीन भी करवाने वाली है। देख सकते हैं स्पीकर्स वगैरह बहुत चीज़ें हैं। चलो अब आपको मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, जब इसकी क्लीन करवा देंगे। तो आज का ब्लॉग यहीं ख़त्म होता है। चलो टिल देन बाय।